Hello friends, I am Professor Chetan Birla and let us continue the topic introduction of partnership. Commission can be paid in two forms. First, commission is to be paid on profit before deduction of such commission. Second, commission is payable from profit after deduction of such commission. Yes, so commission is to be paid on profit before deduction of such commission. The formula is commission is equal to net profit multiplied by percentage of commission divided by 100. Now, commission is payable from profit after deduction of such commission. The formula is commission is equal to net profit multiplied by percentage of commission divided by 100 plus percentage of commission. क्योंकि यहाँ पे जो कमीशन पेबल होने वाला है वो प्रॉफिट में से होने वाला है एंड दैट टू आफ्टर डिडक्शन ऑफ सच कमीशन. सो दोनों के अंदर में आपको ये नोट करना है कि एक है बिफोर डिडक्शन एंड दूसरा है आफ्टर डिडक्शन. सो नोट है इफ नो स्पेसिफिकेशन इज गिवन वेदर कमीशन इज टू बी पेड आइदर before deduction of such commission or after that, then commission will be computed from profit before deduction of such commission. So, agar question mein specify nahi hai ke commission kis pe charge karna hai, before deduction of such commission or after, to agar specify nahi hai to main commission ko compute karunga, that means I will find with the help of before deduction of such commission. Samajh mein aaya bachcha party? So, profit before commission, let mere paas 105 rupees hai. Commission, isme se main minus karunga. Let my commission be rupees 5. So, profit after commission, mujhe milega rupees 100. Okay, now, calculation of commission and share in divisible profit of partner from net profit. Agar sum after deduction from such commission hai, tab mujhe kuch steps ko dhyan mein rakhna padega sums ko solve karne ke liye. To step number one hai, commission is equal to net profit multiplied by percentage of commission divided by 100 plus percentage of commission. फाइंड करना होगा. स्टेप टू, मैं फाइंड करूंगा डिविजिबल प्रॉफिट इज इक्वल टू टोटल प्रॉफिट माइनस कमीशन. स्टेप थ्री, कैलकुलेट करूंगा शेयर ऑफ प्रॉफिट ऑफ पार्टनर फ्रॉम डिविजिबल प्रॉफिट से. स्टेप फोर, टोटल अमाउंट रिसीव्ड बाय पार्टनर that will be commission जो आपने step 1 में find किया plus share in divisible profit जो आपने step 3 में find किया, तब जाके हमारा sum complete होगा कि total amount received by partner कितना. Let us look to one sum. Sum number 2 है, Amruta and Divya are the partners of a firm. Their capital ratio is 3:2. Amruta is to be paid 8% commission on net profit after deduction of such commission. What amount will be received by Amruta if profit of the year is ₹96,876? तो क्वेश्चन में दो पार्टनर्स हैं अमृता एंड दिव्या, उनका कैपिटल रेशियो है 3:2. अमृता इज टू बी पेड 8% कमीशन ऑन नेट प्रॉफिट आफ्टर डिडक्शन ऑफ सच कमीशन में से.
and profit of the year is ₹96,876. And we find that amount will be received by Amruta how much? So, amount received by Amruta का मतलब है कि अमृता को कमीशन कितना मिला प्लस अमृता का नेट प्रॉफिट शेयर कितना है. सो अमृता कमीशन स्टेप वन नेट प्रॉफिट मल्टीप्लाई बाय परसेंटेज ऑफ कमीशन डिवाइडेड बाय 100 प्लस परसेंटेज ऑफ कमीशन, क्योंकि क्वेश्चन की सेकेंड लाइन में लिखा है आफ्टर डिडक्शन ऑफ सच कमीशन. So, my net profit is ₹96,876 multiply percentage of commission hai 8% divided by 100 plus 8 that is 108. Ab isko hum calculator pe solve karenge. So, 96,876 multiply by 8 divided by 108. So, I will get the answer. ₹7,176. Now step 2, profit after commission nikalna hai. That means I want to find out the divisible profit. So now divisible profit is says total profit minus commission. So total profit was ₹96,876 minus ₹7,176. तो जब आपने कैलकुलेटर पे 96,876 को माइनस किया 7,176 में से, तो यू विल गेट द आंसर ₹89,700. ये था आपका स्टेप 2. नाउ स्टेप 3, डिविजिबल प्रॉफिट ऑफ ₹89,700 इज टू बी इक्वली डिवाइडेड अमंग्स द पार्टनर. यस, क्योंकि ऊपर आपको कैपिटल रेशियो दिया है. अगर पीएनएल रेशियो नहीं है तो इसका मतलब है कि आपको उसे इक्वली डिवाइड करना है. सो प्रॉफिट फॉर अमृता विल बी ₹89,700 मल्टीप्लाई 1 डिवाइडेड बाय 2. सो दैट विल गिव यू द आंसर ₹44,850. सो अमाउंट रिसीव बाय अमृता, so amount received by Amruta will be Amruta's commission plus Amruta's profit. तो Amruta का commission अगर आप देखेंगे तो था ₹7,176. so that amount will come over here plus Amruta का profit is ₹44,850. so that means that amount will come over here. नाउ अब दोनों को ऐड करेंगे तो 7176 प्लस 44850 को ऐड करा तो आपको मिलेगा 52026 रुपीस. सो आई विल से थस रुपीस 52026 विल बी द अमाउंट रिसीव्ड बाय अमृता. नाउ नेक्स्ट टॉपिक इज कमीशन टू मैनेजर और पार्टनर फ्रॉम डिविजिबल प्रॉफिट. सो नोट इन एग्जाम्पल एनी वन पार्टनर शेयर ऑफ प्रॉफिट इज गिवन, देन फ्रॉम द प्रॉफिट शेयर ऑफ पार्टनर फाइंड आउट द टोटल डिविजिबल प्रॉफिट ऑफ द फर्म. तो अगर पार्टनर कोई भी एक पार्टनर का प्रॉफिट दिया हुआ है तो उस प्रॉफिट में से मैं टोटल डिविजिबल प्रॉफिट ऑफ द फर्म फाइंड कर सकता हूं. और उसका फॉर्मूला है टोटल प्रॉफिट ऑफ द फर्म इज इक्वल टू पार्टनर शेयर ऑफ प्रॉफिट मल्टीप्लाई बाय टोटल ऑफ प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो ऑफ ऑल पार्टनर डिवाइडेड बाय प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो ऑफ पार्टनर. तो फॉर्मूला क्या है, टोटल प्रॉफिट ऑफ द फर्म फाइंड करना है. तो क्वेश्चन में आपको पार्टनर का प्रॉफिट दिया होगा, वो आप लिखोगे पार्टनर शेयर ऑफ प्रॉफिट में, उसको मल्टीप्लाई करोगे टोटल ऑफ प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो ऑफ ऑल पार्टनर. मतलब कि अगर आपको पीएनएल रेशियो क्वेश्चन में दिया है तो पीएनएल रेशियो का जो टोटल होगा दो पार्टनर या तीन पार्टनर का वो इधर लिखेंगे, डिवाइडेड बाय जो भी पार्टनर का प्रॉफिट दिया था उसका रेशियो नीचे लिखा जाएगा.
और उसके बाद डिफाइन करेंगे मैनेजर्स कमीशन. सो मैनेजर कमीशन का फॉर्मूला है टोटल डिविजिबल प्रॉफिट विल मल्टीप्लाई बाय रेट ऑफ कमीशन डिवाइडेड बाय 100. तो यहां से आपको मिलेगा मैनेजर कमीशन या पार्टनर का कमीशन. नेक्स्ट अप, विस्मय, अभिजीत एंड कुणाल आर पार्टनर्स शेयरिंग प्रॉफिट एंड लॉस इन द प्रोपोर्शन ऑफ 3:2:4. मैनेजर इज टू बी पेड 10% कमीशन ऑन प्रॉफिट बट आफ्टर द डिडक्शन ऑफ हिज सेल द शेयर ऑफ प्रॉफिट ऑफ अभिजीत इज ₹30,000. डिटरमाइन करो कमीशन ऑफ मैनेजर. सो क्वेश्चन में प्रॉफिट एंड लॉस दे दिया है 3:2:4. मैनेजर को 10% कमीशन देना है ऑन प्रॉफिट आफ्टर द डिडक्शन ऑफ हिज सच शेयर एंड शेयर ऑफ प्रॉफिट ऑफ अभिजीत जो है वो ₹30,000 है. सो मैनेजर कमीशन को फाइंड करने का फॉर्मूला है टोटल डिविजिबल प्रॉफिट मल्टीप्लाई बाय रेट ऑफ कमीशन डिवाइडेड बाय 100. सो डू वी हैव टोटल डिविजिबल प्रॉफिट इन दिस क्वेश्चन? क्या टोटल डिविजिबल प्रॉफिट है मेरे पास इस क्वेश्चन? द आंसर इज नो. सो फॉर डिविजिबल प्रॉफिट विस्मय अभिजीत एंड कुणाल का पीएनएल रेशियो दिया हुआ है 3:2:4 और इनका रेशियो है 3:2:4. अब मैं टोटल रेशियो निकालता हूं, दैट मींस 3:2:4. सो आई विल गेट टोटल रेशियो 9. अभिजीत शेयर इज 2 इन प्रॉफिट एंड लॉस रेशियो एंड उसका प्रॉफिट मुझे क्वेश्चन में ₹30,000 दिया है. तो अभिजीत के प्रॉफिट के बेस पे मैं टोटल डिविजिबल प्रॉफिट फाइंड कर सकता हूं. तो जब रेशियो 2 है तब प्रॉफिट था 30,000. सो टोटल रेशियो इज 9, तो प्रॉफिट कितना होगा? सो टोटल डिविजिबल प्रॉफिट इज इक्वल टू 30,000 मल्टीप्लाई बाय 9 डिवाइडेड बाय 2, क्योंकि हमने क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिया और यहां से मुझे मिलेगा आंसर ₹1,35,000. सो दिस इज माय टोटल डिविजिबल प्रॉफिट एंड नाउ आई कैन फाइंड मैनेजर्स कमीशन. मैनेजर कमीशन का फॉर्मूला ऊपर ही लिखा है. टोटल डिविजिबल प्रॉफिट इज ₹1,35,000 मल्टीप्लाई बाय रेट ऑफ कमीशन इज 10%. सो दैट मींस 1,35,000 का 10% होता है 13,500. सो आई कैन से दैट मैनेजर्स कमीशन इज ₹13,500. आई होप आपको समझ में आया होगा. फिर मेहता रिसीव्स हिज शेयर्स 4 टाइम्स ऑफ पंडित व्हाइल वाजपेयी रिसीव्स हाफ ऑफ शेयर ऑफ मेहता. प्रॉफिट ऑफ द फर्म एट द एंड ऑफ द ईयर इज ₹87,500. Determine the share in profit of each partner. So question में मेहता, पंड्या and वाजपेयी ये 3 partners हैं and हमें find करना है share in profit of each partner. So मेहता, पंड्या and वाजपेयी. मेहता receives his shares 4 times of पंड्या. तो मेहता का जो शेयर मिलेगा वो 4 टाइम्स ऑफ पंड्या होना चाहिए. तो व्हाट आई विल राइट डाउन, 4 ब्रैकेट पंड्या. नेक्स्ट स्टेटमेंट बोलता है वाजपेयी रिसीव्स हाफ शेयर ऑफ मेहता. सो मतलब वाजपेयी को जो है हाफ मिलेगा शेयर ऑफ मेहता का. नाउ इन क्वेश्चन में कहीं पर भी पंड्या के बारे में नहीं लिखा, इसीलिए हम लोग बोलेंगे लेट पंड्या शेयर बी ₹1 एंड पंड्या के नीचे 1 लिख देंगे.
अब अगर पंड्या वन है तो मैथा कितना, तो 4 मल्टीप्लाई 1 क्योंकि पंड्या वन है, तो 4 मल्टीप्लाई 1 कितना होता है भाई 4। अब वाजपेयी के पास जाएंगे, तो जब वाजपेयी के पास गए तो हाफ मल्टीप्लाई 4 हो जाएगा एंड हाफ मल्टीप्लाई 4 इज 2। तो वाजपेयी का 2, पंड्या का 1 एंड मेहता का 4, और ये आपको रेशियो मिल गया। तो रेशियो ऑफ मेहता पंड्या एंड वाजपेयी इज 4:1:2। क्वेश्चन था शेयर इन प्रॉफिट ऑफ ईच पार्टनर, सो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ प्रॉफिट निकालेंगे। मेहता's प्रॉफिट कितना, सो मेहता का प्रॉफिट है, तो प्रॉफिट ऑफ द फर्म जो था 87,500, उसको मैं मल्टीप्लाई करूंगा मेहता के रेशियो से। तो मेहता का रेशियो कितना है भाई 4 डिवाइडेड बाय, नाउ टोटल रेशियो कितना है, तो 4+1+2, 4+1 होता है 5, 5+2 होता है 7। So that means 87,500 multiply 4 divided by 7 will give me the answer ₹50,000। और अब मैं पंड्या का प्रॉफिट निकालूंगा, तो माई पंड्या प्रॉफिट विल बी सेम वे 87,500 मल्टीप्लाई बाय पंड्या का है 1 डिवाइडेड बाय 7। एंड जब इसको सॉल्व किया कैलकुलेटर पे तो आई विल गेट द आंसर ₹12,500। नाउ वाजपेयी प्रॉफिट, तो वाजपेयी का जो प्रॉफिट है दैट इज सेम वे 87,500 मल्टीप्लाई बाय 2 डिवाइडेड बाय 7, सो आई विल गेट द आंसर ₹25,000। अब आप चाहे चेक करना है तो ₹50,000 प्लस ₹12,500 प्लस ₹25,000 को तीनों को ऐड करें और चेक करें क्या आपको वो 87,500 मिलता है। द आंसर विल डेफिनेटली बी यस। तो आई होप दिस सम इज आल्सो क्लियर टू यू। क्वेश्चन नंबर 11, ए बी एंड सी आर पार्टनर्स शेयरिंग प्रॉफिट लॉस इन इक्वल प्रपोर्शन, their total capital is of ₹4,50,000, their proportion of capital is 1:3:2, firm pays interest on capital at 9% per annum, partner C has received ₹73,500 including interest on capital, determine the amount payable including interest on the capital of A and B। So हमारे पास तीन partners हैं A, B, C और उनका P&L है equal proportion। Capital दे दिया है 4,50,000। Capital का proportion है 1:3:2। Interest on capital है 9% per annum। C को मिलता है 73,500 वो भी इंक्लूडिंग इंटरेस्ट ऑन कैपिटल। सो पर्टिकुलर्स, पार्टनर्स ए बी सी एंड टोटल। सबसे पहले है पार्टनर्स कैपिटल, तो मेरे को पार्टनर का कैपिटल दे रखा है 4,50,000। नाउ दिस विल बी डिवाइडेड इन द रेशियो 1:3:2। तो आप लोग कैलकुलेटर पे करेंगे क्या, तो कैलकुलेटर पे आप टाइप करेंगे 4,50,000 मल्टीप्लाई बाय 1 डिवाइडेड बाय 6 एंड यू विल गेट द आंसर 75,000। सेम वे बी का निकालेंगे, 4,50,000 मल्टीप्लाई बाय 3 डिवाइडेड बाय 6 2,25,000। सेम वे पार्टनर सी, 4,50,000 मल्टीप्लाई बाय 2 डिवाइडेड बाय 6, सो यू गेट द आंसर 1,50,000। नाउ इंटरेस्ट ऑन कैपिटल 9%, तो 75,000 का 9% आप निकालेंगे कैलकुलेटर पे तो आपको आंसर मिलेगा
6,750. अब बी का निकालेंगे तो 2,25,000 का 9% विल बी 20,250. इन द सेम वे आप सी का निकालेंगे तो 1,50,000 को मल्टीप्लाई करेंगे 9% से तो यू विल गेट द आंसर 13,500. अब क्वेश्चन में लिखा था कि पार्टनर सी को मिलता है 73,500 इंक्लूडिंग इंटरेस्ट ऑन कैपिटल. द अमाउंट रिसीव्ड इंक्लूडिंग इंटरेस्ट ऑन कैपिटल इज 73,500 टू सी. सो दैट मींस कि अब जो डिफरेंस है वो 60,000 है. आप शायद देख रहे हैं 60,000 डिफरेंस. So that वो कैसे आया 73,500 माइनस 13,500 से. अब ये जो 60,000 आया दिस इज माय डिविजिबल प्रॉफिट एंड डिविजिबल प्रॉफिट इज गिवन इन इक्वल प्रोपोर्शन दैट इज 1:1:1. तो अगर सी का प्रॉफिट 60,000 है तो इसका मतलब ये होगा कि ए एंड बी का भी जो प्रॉफिट होगा वो 60,000 होगा. So now, अब ए को अमाउंट कितना मिलता है इंक्लूडिंग इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, मतलब उसको प्रॉफिट भी चाहिए साथ में इंटरेस्ट ऑन कैपिटल भी. सो 6,750 प्लस 60,000 करेंगे तो यू विल गेट द आंसर 66,750. सेम वे बी 60,000 प्लस 20,250 करेंगे तो आपको मिलेगा 80,250. So you can say that A would receive rupees 66,750 and B would receive rupees 80,250. I hope the sum is clear to you. 9. Mukesh, Dhaval and Vinod are the partners of partnership firm. Their capital proportion is 4:2:3. Dhaval and Vinod has given assurance to Mukesh that he will get minimum rupees 35,000 from the profit. The profit of the year is rupees 90,000. How would you distribute the profit among the partners? The question kya bolna chahta hai ki Mukesh, Dhaval and Vinod jo hai wo partners hai partnership firm mein. Okay, so partners hum likh dete hai Mukesh, Dhaval and Vinod. दूसरा लिखा है प्रॉफिट ऑफ द ईयर इज रुपीज 90,000 तो वो भी लिख देते हैं भाई प्रॉफिट है 90,000 रुपीज. क्वेश्चन में कैपिटल प्रोपोर्शन दिया है 4:2:3. क्या क्वेश्चन में लिखा है कि पीएनएल रेशियो क्या है ढूंढो. यस नहीं दिया तो इसका मतलब है कि वो क्या हो जाएंगे 1:1:1. सो कैपिटल रेशियो इज गिवन बट प्रॉफिट एंड लॉस विल बी इक्वली डिवाइडेड सो 1:1:1. तो हम 90,000 को आप 1:1:1 में डिवाइड करेंगे. इन शॉर्ट 90,000 को 3 से डिवाइड कर देंगे तो मुकेश को मिलेगा 30,000 प्रॉफिट, डबल को मिलेगा 30,000 प्रॉफिट, विनोद को मिलेगा 30,000 प्रॉफिट. बट क्वेश्चन की सेकेंड लाइन में लिखा है धवल एंड विनोद हैज गिवन एश्योरेंस टू मुकेश दैट ही विल गेट मिनिमम रुपीज 35,000. मतलब मुकेश को कम से कम प्रॉफिट तो 35,000 का मांगता ही है. बट अगर हम देखें तो प्रॉफिट तो उसको 30,000 मिला. सो दैट मीन्स एक्चुअल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ प्रॉफिट जो था वो 35,000 होना चाहिए था मुकेश. तो इसका मतलब है उसको और हमें कितना देना पड़ेगा. So 35,000 माइनस 30,000 आप करेंगे तो यू विल गेट 5,000. सो दैट मींस पेबल और रिसीवेबल अमाउंट हम यहां पे निकालेंगे. अब ये जो 5,000 है वो कौन देगा. सो द रिमेनिंग रुपीज 5,000 विल बी गिवन टू मुकेश फ्रॉम धवल एंड विनोद इन देयर प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में देंगे 1:1. सो 5,000 को 1:1 में डिवाइड करेंगे मतलब 5,000 को 2 से डिवाइड करेंगे तो -2/00 डबल
and Vinod B minus 2500. So now let us find the actual distribution of profit. So double ka hoga 30,000 minus 2500. 27,500. Same way 30,000 minus 2500. So Vinod ka aagya 27500. I hope the sum is clear to you. Samjha na tum log? Okay. So next is rectification entry for wrong distribution of profit among the partners. Now, when there is a distribution of profit or loss in working profit sharing ratio, and if it is asked in the example or sum to pass rectification entry, then work out the following and then pass the journal entry. So that means kabhi kabhi hame rectification entry pass karni padegi agar humne profit and loss ko wrong distribute kar diya to. Particulars, partners ABC and total. सबसे पहले हम रॉन्ग डिस्ट्रीब्यूशन कर देंगे और जब हम रॉन्ग डिस्ट्रीब्यूशन करेंगे उनको उनके रेशियो में जब डिवाइड करेंगे तो सारी जो भी अमाउंट आएगी वो माइनस होंगी. देन हम लोग राइट डिस्ट्रीब्यूशन करेंगे और जो भी राइट डिस्ट्रीब्यूशन करेंगे मतलब वो पार्टनर्स को मिलना चाहिए था इसलिए वो सारी अमाउंट प्लस होंगी. प्लीज ध्यान देना प्लस और माइनस का साइन लगाया है मैंने अमाउंट के डिस्ट्रीब्यूशन के टाइम पे. एंड देन अब फाइंड करोगे अमाउंट ऑफ डिफरेंस. तो दैट मीन्स राइट डिस्ट्रीब्यूशन माइनस रॉन्ग डिस्ट्रीब्यूशन होगा. तो मान लेते हैं कि ए में प्लस आया. सेम वे बी में भी क्या हुआ प्लस आया एंड सी में माइनस आया. दैट मीन्स हो सकता है कि यहाँ पे रॉन्ग डिस्ट्रीब्यूशन ज्यादा था राइट डिस्ट्रीब्यूशन कम था. अब इसे मुझे जर्नल एंट्री में कन्वर्ट करना है. तो जर्नल एंट्री में जब मैं कन्वर्ट करूंगा तब मुझे किसी को डेबिट करना है किसी को क्रेडिट करना है. तो जब मेरा अमाउंट ऑफ डिफरेंस प्लस साइन में आए तो उसको मैं क्रेडिट करूंगा. तो इसका मतलब है कि बी का जो साइन है वो प्लस में है अमाउंट ऑफ डिफरेंस इसलिए वो क्या होगा क्रेडिट होगा. सी का अमाउंट माइनस में है इसका मतलब कि वो क्या होगा डेबिट. तो व्हाट आई विल बी सेइंग जर्नल एंट्री सीज कैपिटल अकाउंट विल बी डेबिटेड टू एज कैपिटल अकाउंट टू बीज कैपिटल अकाउंट क्योंकि इसे मुझे जर्नल एंट्री में ट्रांसफर करना है. चल एक सम देखते हैं. सिक्स्थ प्रॉफिट ऑफ पार्टनरशिप फर्म ऑफ शीला सोबी एंड संकेत इज रुपीज 1,35,000. दे हैव शेयर्ड प्रॉफिट इन द रेशियो 2:1:3 इंस्टेड ऑफ 3:2:3. So what accounting treatment is to be given to the capital account to rectify this error? So Sheila, Surbhi, Sanket ka jo profit hai wo hai rupees 1,35,000. So particulars, partners Sheila, Surbhi, Sanket and total. Unka wrong ratio hai 2:1:3. तो सबसे पहले मैं रॉन्ग डिस्ट्रीब्यूशन करूंगा. सो 1,35,000 को मैं 2:1:3 में डिवाइड करूंगा. सो दैट मींस के 1,35,000 मल्टीप्लाई 2 डिवाइडेड बाय 6. 6 कैसे आया 2+1+3 से. तो सीला का मिलेगा -45,000. सेम वे सोर्वे का निकालेंगे 1,35,000 मल्टीप्लाई 1 डिवाइडेड बाय 6. So I will get -22,500. Sanket ka nikalenge same way se tum manje answer milega -67,500. Aage main maine bataya tha ki jab bhi main wrong distribution nikalunga to uska jo bhi amount aayega wo minus mein rahega. Ab main nikalunga right distribution. And right distribution hai 3:2:3 ka ratio. So that means मेरा जो total है profit 1,35,000 वो divide होगा right distribution सीला का. So 1,35,000 multiplied by 3 divided by 8.
तो सी ला का मिलेगा प्लस 50,624. सो रुपये का निकल, सो दैट मीन्स रुपीज 1,35,000 मल्टीप्लाई बाई 2 डिवाइडेड बाई 8, आई विल गेट प्लस 33,750. संकेत, रुपीज 1,35,000 मल्टीप्लाई बाई 3 डिवाइडेड बाई 8 प्लस 50,625. अब मुझे निकालना है अमाउंट ऑफ डिफरेंस. So 50,625 में से मैं माइनस करूंगा 45,000, सो मुझे मिलेगा प्लस 5,625. सुरभि, 33,750 माइनस 22,500, तो यहां से मुझे मिलेगा 11,250. संकेत है 50,625 माइनस 67,500, तो यहाँ पे माइनस ज्यादा है इसलिए आंसर माइनस में आएगा 16,875. अभी डेबिट और क्रेडिट, तो जो प्लस में साइन है अमाउंट ऑफ डिफरेंस दैट विल बी क्रेडिट, एंड जो माइनस में है इट विल बी डेबिट. सो जनरल एंट्री की बकायदा आपको फॉर्मेट बनाना है, डेट पर्टिकुलर एलएफ डेबिट क्रेडिट, संकेत कैपिटल अकाउंट डेबिट क्योंकि वो माइनस था, टू सेलर्स कैपिटल अकाउंट, टू सुरभिज कैपिटल अकाउंट. तो संकेत का कैपिटल कितना था भाई, अमाउंट 16,875, सेलर्स कैपिटल में था 5,625 एंड सुरभि में था 11,250. फॉर योर नॉलेज क्रेडिट का टोटल एक बार कर लीजिए, 5,625 प्लस 11,250 से क्या मुझे डेबिट के 16,875 मिलता है कि नहीं मिलता, वो चेक कर लेने का. आंसर इज यस. सो दिस इज अ सम ऑफ प्रॉफिट एंड लॉस जब रॉन्ग डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है और फिर मुझे राइट करना पड़ता है, तो जो अमाउंट ऑफ डिफरेंस आता है उसे मैं जनरल एंट्री में कैसे ट्रांसफर करूंगा. सो थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो. Kindly subscribe the channel and get more videos notifications in future. For any query, you can call or WhatsApp me directly on 76008 28696. Thank you.